الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب يسر ولا تؤسر وتمم بالخير. آج ہم لیسن نمبر 28 پڑھ رہے ہیں. لیسن نمبر 28 الدرس الثامن والعشرون. حامد قدوما مباركا يا استاذ. قدوما مباركا يا استاذ يعني آپ کا آنا مبارک ہو يا استاذ. متى قدمت من السفر اس کو ہم قدوما مباركا کوئی کوئی بھی کہیں گے کہ ویلکم ٹو, چونکہ ویلکم کے معنی میں تو نہیں آتا ہے لیکن ہم اس کو کہیں گے کہ آپ کا آنا مبارک ہو. متى قدمت آپ کب آئے من السفر, سفر سے آپ کب لوٹے ہیں. المدرس پہلے اس کا جواب دے رہا ہے قدوما مبارکا. بارک اللہ فیک, اللہ آپ کو برکت برکت دے, اللہ آپ کو آپ کی اس میں جو ہے آپ کو نوازے, برکت سے نوازے. قدمت البارحہ میں کل شام کو آیا, میں کل شام کو آیا. قدمت البارحہ, قدمت البارحہ. شاباش, پڑھو اس کے بعد. یا حمزۃ, یا حمزۃ. اغلق الباب, اغلق الباب باب اغلاقا وخفف وخفف سرعة المرعة مرعة مروحتي. يا حمزة مروحتي مروحتي. شباش جسر مروحتي. يا حمزة دروازة اغلق, اغلق الباب اغلق, اغلق بند دروازة اغلق, اغلق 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 بند کرنا, دروازة بند کرو. اغلق الباب دروازہ بند کرو. اغلاقاً بند کرتے ہوئے, اس کو فلال ایسے ہی ٹرانسلیٹ, اس کو آپ ایسے ہی ٹرانسلیٹ کرو. چونکہ اس لیسن میں ہم پڑھنے جا رہے ہیں مفعول مطلق, المفعول المطلق. تو یہ قدوماً مبارکاً, یہ اغلق الباب اغلاقاً وغیرہ وغیرہ, یہ ہم مفعول مطلق کی مثالیں ہے. ٹھیک ہے, ابھی ہم اس کا یہ پڑھیں گے, کیا نام ہے, قاعدہ پڑھیں گے اور باقی معنی وغیرہ پڑھیں گے کس کے لیے وہ آتا ہے. تو فی الحال آپ اس کو یاد کرو, اغلق الباب اغلاقاً, ذرا دروازے کو بند کرو. کلوز دی ڈور, کلوز دی ڈور, یہ تو سٹریس کے لیے آتا ہے, سوری اس کے لیے آتا ہے, امفیسس کے لیے آتا ہے. وخفف سرعۃ المروحۃ, وخفف ہلکا کرو سرعۃ المروحۃ, تیز رفتار پنکھا کو ہلکا کرو. نہ اس کی, اس کی رفتار کو خفف, ہلکا کرو, کم کرو. سرعت رفتار, المروحت پنکھے کی, پنکھے کی رفتار, پنکھے کا یعنی پنکھے کو ذرا کیا کرو, اس کو ہلکا, اس کو کم رکھو. ہاں کرو. حمزہ کیا کہتا ہے؟ حمزہ اتکفى هذه السرعه, یہ رفتار کافی کیا؟ یہ کیا کر دیا, یہ کیا کر دیا؟ یہ پڑھو پھر سے. شاباش, اتکفى. ہاں ہاں پڑھو فرد, کیا یہ اتکفى؟ تکفى. ڈاکٹر صاحب آپ پڑھیں. چونکہ اس نے دو ڈاٹ نہیں, شاید بھول گیا ہے ڈالنا, تو آپ اس سے جو ہے آپ اس کی طرف نہیں گئے. اتکفی ہے اسی سورہ, اتکفی ہے جی ہی سرعتی, اتکفی ہے جی سورہ, یا اس یکفی کہتے ہیں نا, کفا یکفی. تو اس طرح اس نے لکھا, ہاں بالکل کفا یکفی. اور کیا نام ہے,
किफायतुन, इसके इसका ये आता है क्या, कफायक फी किफायतुन आता है इसकी, ये बोलते हैं मतलब मजदर। तो हम कहते हैं वकफा, वकफा बिल्लाह वकीला, गॉड इज द बेस्ट प्रोटेक्टर, गॉड इज द बेस्ट बेस्ट प्रोटेक्टर, कफा बिल्लाह वकीला, या कफल्लाह अनका, मे गॉड गिव सेटिस्फेक्शन इन योर स्टीड, और मे गॉड मेक अप फॉर योर शॉर्ट कमिंग। ठीक है, चलिए। तो ये दो डॉट इसने नहीं डाले तो आप डरेंगे। तो ये हमजा है अलग, यानी हमजतुल इस्तेफाम है, सवाल करने का हमजा। यहाँ तो नोट ऑफ इंट्रोगेशन था, आपसे आपको इससे पता नहीं चला ये हमजा क्या हो सकता है। तो है अ तकफी हाजी असुरा, क्या इतनी सर इतनी रफ्तार काफी है, इतनी रफ्तार काफी, सॉरी काफी है, इतनी रफ्तार काफी है। हाँ, तो मुदर्रिस ने क्या जवाब दिया? ला नहीं, नहीं, या शाबाश, लकद खफिफ्तहा कुल खफिफ्ता, तकफीफ, क्या पढ़ रहे हैं जरा तुमने देखो तो तो। इसे वसीम ये क्या पढ़ रहे हो, कुल जबर को खफ। जेर, जी जबर सर, को जेर, जेर को जबर पढ़ रहे हो, ये तो पहले माजी है, आपने इस पा के नीचे जेर कैसे दे दी? लकद फिर से पढ़ो। लकद हाँ, खफफ्तहा, तो खफिफ्ता क्यों पढ़ा था पहले, लकद खफफ्ता, लकद हाँ हाँ लकद खफफ्ता कुल्ला है कुल तख़फीफ, तुमने तो इसे बिल्कुल हल्का ही कर दिया। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा। अरे तुमने तो कुछ ज्यादा ही हल्का कर दिया भाई, तुमने तो कुछ ज्यादा बंद ही कर दिया। हाँ अरदतु अन तखफीफहा ना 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 बाज़ तखफीफ ना ना ना, फिर से पढ़ो, फिर से पढ़ो। अरद तू अन, तक क्या हो गया तुम्हें, ये फेले तक मजीद फी का दूसरा पैटर्न है, फअला युफअलो खफ्फ, युखफ्फ तो फिर क्या पढ़ती तखफ्फ हूँ, तखफ तुखफ्फ अरदतु अन तुखफ्फ तखफ्फ ना, तखफ तखफ्फ तुखफ्फ फरत पढ़ो जरा, क्या है ये, अरदतु अंतुखफ्फा अन तुखफ्फहा, खफ्फ युखफ्फ, क्या है वसीम, तुखफ्फहा तो खफ खफ, यही तो मैंने कहा था ना कि हर एक फेल की एक दो मिसालें याद करो। तो फेल माजी में भी गलती की है और फेल मुदारा में भी, पढ़ने में भी गलती की है। अरदतु अन तुखफ्फहा, मैंने चाहा था कि थोड़ा आप इसको हल्का करें, बाज़त तख़फ़ीफ़, थोड़ी सी थोड़ा सा हल्का कर दे। फिर क्या कहा इसने, जिदहा ज़ियादतन तफीफतन, बहुत अच्छा, जिदहा ज़ियादतन तुफीफतन, मीन्स यानी ज्यादा करना हाँ ना, थोड़ा सा, अब ना, इसको थोड़ा सा बढ़ाओ, यानी इसकी रफ्तार को उस थोड़ा सा और मैं थोड़ा बढ़ाऊं। थोड़ा बढ़ाओ, यानी आपने तो कुछ ज्यादा ही हल्का कर दिया, अब रफ्तार को थोड़ा बढ़ाओ, शाबाश। फिर क्या है, लकद लकद करातु दरसल जदीद किराअतैनि यौम अरबिया, लकद करातु दरसल जदीद قرأت الدرس الجديد قرأتين يوم الأربعاء. हमने मैंने पढ़ाया, लकद करा तो या करवा तो, मैंने पढ़ाया नए लेसन मैंने को, पढ़ाया नया सबक यौम अरबियाई, यानी बुधवार को, बुधवार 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 है ना, को बुध को इहतममतु करा, किरा फी आताईनी के माने क्या होगा, इसको तो छोड़ ही दिया आप, यही तो आज इस लेसन का क्रक्स है। लकद करा तो मैंने पढ़ाया दरसल जदीदा नए सबक को, किरा अतनी मीन्स दो बार पढ़ाना, यानी दो बार पढ़ाया मैंने इसको, यौमल अरबियाई, कब, बुध को, बुध बुध को, शाबाश। फिर क्या कहा, इहतमम तो इहतमाम तो, शाबाश, फिल किराएती अलूला बिल इराबी व फिल बिलरा, असम बस बस बस, यानी इहतमम तो फिल किराअतिल उला बिल इराब,
पहली मरतबा शाबाश यानी पहली मरतबा मैंने या पहले पढ़ने में मैंने एराब का ख्याल रखा, एराब की तरफ ध्यान दिया, एराब की तरफ ध्यान दिया। व फिर असना इल किराअति अस्सानियति शरहतु लकुम अल शरह लकुम अल मुफरदात अल जदीदति शरहन जीजन جديدات شرحت لكم المفردات شرحت فعل وفاعل اور المفردات مفعول به لیکن چونکہ جمع مؤنث سالم ہے تو اس کے نیچے زبر کے بدلے بھی زیر آئے گی لیکن اس کی صفت کے اوپر زبر آئے گی شرحت لكم المفردات الجديدات میں نے آپ کے لیے دوسری پڑھائی میں یعنی دوسری بار جب میں پڑھا تو میں نے آپ کے لیے شرح کی ایکسپلین کیا نئے جو اس میں کلمات آئے تھی المفردات مینز کلمات نئے کلمات یعنی جو نئے مفردات اس میں آئے تھے ان کی میں نے شرحا وجیزا ایک مختصر سی شرح میں نے کی شرحا وجیز وجیزا مینز مختصر مختصر جس کو آپ انگلش میں کہتے ہیں بریفلی اور اگر وہ ڈیٹیل تو اس کو کہیں گے مفصلا کیا کہیں گے شرحن مفصلن جیسے یہاں آگے لکھا ہے شرحن مفصل یعنی ڈیٹیلڈ ایکسپلینیشن ڈیٹیلڈ ایکسپلینیشن شباش ذرا یہاں پڑھو وقبل ان اشرح لکم الدرس شرحن مفصلا اريد ان اسمع منکم الآیات الواردات في هذه الدرس واردات آیات الواردات الواردات في هذا الدرس شباش تو کیا معنی ہوگا وقبل ان اشرح لكم لكم الدرس شرحا مفصلا اور ان اشرح الدرس ارم ذرا عرب کرو ان کی اس سے پہلے میں نے تشریح کی تھی درس کی تمہارے لیے پھر سے دیکھو ان اشرح لکم یہ تو فیوچر کے فیوچر کا بتاتا ہے فیوچر کا معنی دے گا اس سے پہلے کہ میں اس درس کی مفصل یعنی شرح کروں تفصیل سے شرح کروں میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے سنائیں جو درس میں آیات وارد ہوئے ہیں اس سبق جیسا وہ پہلے جو اس سبق میں آیات یعنی قرآن کی آیات جو وارد ہوئی ہیں ہاتوہا تو لاؤ ان کو ذرا یعنی تو سنا مجھے یہ آیت ہے اريد ان اسمع منكم میں آپ سے سننا چاہتا ہوں الآیات الواردات فی ھذا الدرس اس لیسن میں جو آیات وارد ہوئی ہیں ان کو سننا چاہتا ہوں شباش ذرا اب فرد پڑھو اب حامد کیا کہتا ہے وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا تقلیم بہت اچھا شباش تو کیا معنی ہے اس کا کلم یکلم تقلیم مینز بات کرنا ہے ہاں شباش کلم یکلم تقلیم مینز بات کرنا تو ایک مینز کی اللہ نے کلام کیا کس کے ساتھ موسیٰ کے ساتھ تقلیمہ کب یہاں چونکہ مصدر آیا ہے اس کلمہ کا تو اس کا مطلب ہے کہ جیسے کلام کیا جاتا ہے یا انگلش ٹرانسلیشن والوں نے لکھا ہے کہ اللہ سپوک ٹو موسیز اللہ سپوک ٹو حضرت موسیٰ ڈائریکٹلی اللہ نے حضرت موسیٰ سے کلام ڈائریکٹلی کیا بہرحال تو حمزہ کیا بولتا ہے حمزہ نے جو آیت پڑھی وہ کیا آیت تھی ورتل القرآن ترتیلا بہت اچھا ورتل القرآن ترتیلا شباش اس کا مطلب کیا ہے ورتل اور پڑھو قرآن کو ترتیلا کس سے خوب ٹھہر ٹھہر کر سلولی پڑھو اس کو وہ ان میجرڈ ریدمک ٹیون میں پڑھو اس کو میجرڈ ریدمک ٹیون میں پڑھو اس کو یعنی بہت اچھے طریقے سے اس کو پڑھو جیسے مطلب قاری ہمارے جو ہے اس کو پڑھتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی حکم دیا گیا تھا کہ اس کو خوب ٹھہر ٹھہر کر
और बहुत अच्छे तरीके में, बहुत अच्छे ट्यून में आराम से इसको पढ़ते जाओ कुरान पाक को। नंबर थ्री, इन अल्लाह अभी भी आप यानी तजदीद को कश्मीरी की तरह हड़प कर रहे हैं, चोरी मत करो। शाबाश। बेशक अल्लाह ताला वमलाइकतहु और उसके फरिश्ते मलक, युसल्लूना अलन नबी, वो अल्लाह के नबी यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्या करते हैं, दुरूद भेज देते हैं, दुरूद भेजते हैं, हाँ दुरूद सलाम भेजते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, सल्लु अलैहि यानी इस नबी पर आप भी क्या करो, दुरूद भेजो, वसल्लिमु तस्लीमा और खूब सलाम भेजा करो, वसल्लिमु और सलाम भेजा करो इस नबी पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तस्लीमा शाबाश सल्लल्लाहु अलैहि तस्लीमा और खूब उन पर सलाम भेजा करो। इसलिए हम क्या पढ़ते हैं, इसलिए हम पढ़ते हैं क्या, हम पढ़ते हैं सल्ला लाम के ऊपर तजदीद है, सल्लल्लाहु अलैहि वा सल्लम जो हम पढ़ते हैं ना, ये है असल में सल्लमा, सल्लमा लाम के ऊपर तजदीद और जबर, सल्लमा व सल्लमा, सल्ला भी फेल मादी है, ये मजीद फी का फेल है, सल्ला युसल्ली है ना, ये चूंकि आता है सल्ला युसल्ली अला, मैंने कहा था ना अल्लाह मसल्ली, और सल्लमा भी वही फेल है, 3+1 कैटेगरी में दूसरा फेल, बाबी तफ़ील तस्लीम, ठीक है जी सर, हम कश्मीरी में पढ़ते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है, लेकिन अरबिक में जब आप पढ़ेंगे तो आप पढ़ेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ये जैसे हम किसी को दुआ देते हैं ना, हम उसको फेल माज़ी इस्तेमाल करते वक्त, फॉर एग्जाम्पल कोई बीमार है तो हम उसको कहते हैं शफाकल्लाह, शफाकल्लाह, अल्लाह ने उसको शफा दे दी, ये दुआ या कलमा तो हम कहते हैं अल्लाह आपको शफा दे दे, इसी तरह यही अल्लाह आप पे दुरूद भेज दे, अल्लाह आप पे मेहरबान हो और खूब सलाम आप पे, हम ये अपने पास से कुछ नहीं है, हम ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक तरह का मतलब वो दुआया कलमा है, ये इस्तेमाल करते हैं, तो इसमें दोनों फेल जो है ये 3+1 कैटेगरी में, 3+1 कैटेगरी में है, बाबे तफ़ील में से, किसे है बाबे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शाबाश। अब इरम आप यह आयत पढ़ो, उसामा वाली आयत, फल यंजुरिल इंसानु इला तुआमिहि अन्ना सबबनल माअ सब्बा सुम्मा शककनल अर्ज शक्का, बहुत अच्छा, चलो बेटा देखो, फल यंजुरिल इंसानु, तो इंसान को देखना चाहिए किसकी तरफ, इला तुआमिहि, किसकी तरफ देखना चाहिए, Let me see towards his food. अपनी गिजा की तरफ उसको देखना चाहिए ना, अन्ना हम ही तो है, अन्ना सबब नलमा सब्बा, हमने ही तो पानी को बरसा दिया है, यानी अगर खुदा ना खासा अल्लाह ना करे, अगर अल्लाह सिर्फ पानी बंद कर देगा तो जमीन पे क्या बनेगा, सुम्मा शक्क ना लर्ज शक्का, फिर हमने ही जमीन को फाड़ दिया, फाड़ दिया मतलब जब आप बीज बोते है ना, जब जमीन के नीचे बीज बोते हैं तो अल्लाह कहता है मैं ही तो इस जमीन को जो है फाड़ देता हूं ताकि वहां से पौधा उग आए,
ताकि वहां से दरख्त उगाए, सब्जा उगाए और बाकी चीजें उगाए। हम ही तो ऐसा करते हैं, फलियंदुर तो आम ही। बहरहाल तो भाई अब हम आखिरी शायद दो एक दो आयतों की तरफ जा रहे हैं। डॉक्टर साहब आप पढ़ें अल हारिस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह व क़ूलू क़वलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालुकुम व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिअल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ा फ़ौज़ान अज़ीमा। अल्लाह से डरो और सीधी बात कहो। सदीदा सीधी सीधी बात कहो, ठीक है। युस्लिह लकुम ताकि वो आपके अमाल, युस्लिह लकुम अमालुकुम ताकि वो आपके अमाल ठीक करे, व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम और आपके गुनाहों की मग़फ़िरत करे। व मा युतिअल्लाह व रसूलहु और जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करता है, फ़क़द फ़ाज़ा फ़ौज़ान अज़ीमा, वो बड़ी कामयाबी पाता है। बिल्कुल बहुत अच्छा। अज़ानिया फरोज। हाँ बिल्कुल आप पढ़े। तो फॉर्निकेशन मेल और फीमेल को कोड़े लगाओ, हर किसी को सौ सौ कोड़े। बिल्कुल बदकारी करने वाला बंदा जो होगा उसको सौ सौ, हाँ उसको उसको चाहे मर्द हो या खातून हो तो उसको सौ कोड़े उसकी सजा है। शाबाश इरम आप पढ़े। आप ये आप पढ़े इरम। वला तबर रजना तबर रुजल जाहिलियतिल औला। तबर रुजल जाहिलियतिल उला। हाँ वला तबर रजना तबर रुजल जाहिलियतिल उला। और बनाओ सिंगार मत करो, ये अल्लाह की अल्लाह ने डायरेक्ट हिदायत दे दी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो अजवाज मुतहरा थी यानी मुसलमान मोमिनों की माएँ जो थी उनकी तो उनको इजाज़त और उनकी वसात से सभी लोगों की तरफ, सभी औरतों के मुसलमान और मोमिन औरतों की तरफ, ये कि आप वो जाहिली दौर में जो बनाव सिंगार करके जो जिसको हम आज अंग्रेजी में शायद डॉक्टर साहब से मैं कहूँगा कि वो इसमें मेरी हेल्प करें कि अगर मैं इसको ट्रांसलेट करूँ कि मेकअप करें, तो वो जाहिली तरीके से वो मेकअप मत करो। जैसे आप जमाने इस्लाम से पहले करती थी वो अब मत करो। करो ये मैंने थोड़ा लूजली ट्रांसलेट किया इसको ताकि चूंकि आज के जहन को समझ आ जाए बात। तबरुज हम उसी को कहेंगे ना जिस तरह फैशन करते हैं, मेकअप करते हैं, बनाव सिंगार इसका ट्रांसलेशन किया जाता है। वो तकरीबन वही माने इंग्लिश में हम कहेंगे मेकअप है। अरे आप उस तरह, हाँ उस तरह मत करो जिसको इस्लाम ने आपको इजाजत दे दी है, वो जितनी इजाजत दे दी है उस चीज में आपको इजाजत है, बाकी आप मत करो। वला तबर्रुजल जाहिलियतिल उला, तो वो पुरानी सी जो जाहिली दौर में आप इस्लाम से पहले आप जैसे बाहर निकलती थी, जैसे आप बनाव सिंगार करती थी, जैसे आप महफिलों में जाती थी, तो उनमें वो चीजें आप मत करो। अब तो इस्लाम आया है, इस्लाम ने आपको एक नया तरीका दिया है सोसाइटी में पार्टिसिपेट करने का, सोसाइटी में जो है या हम कहेंगे घर से बाहर निकलने के लिए एक तरीका है, या आप हम ये कहेंगे कि महफिलों में जाने का, या दूसरे जो है सोशली आपको आपको मतलब एक ये वो जिसको सोसाइटी के साथ इंटरेक्शन करने का जो मतलब जो तरीका है उसके लिए आपने इस्लाम ने आपको एक तरीका बता दिया है, उसी को अख्तियार करो, पुरानी चीजें मत करो। तो अल मुदरिस आता है फिर, या अहमद। अहमद जवाब देते हैं, लब्बैक है उस्ताद। हाँ सर लब्बैक है उस्ताद, सर मैं हाजिर हूँ। सर बताएं सर क्या बात है। अल मुदरिस, क्या तजलिसु, आप बैठते हैं, फिल फसली क्लासरूम में, हाजल जुलूस, ये बैठना, क्या आप क्लास में बैठते हैं, हाजल जुलूस, ये बैठना, इस तरह बैठते हैं आप क्लास में, इजलिस बैठो, जिलसा तालिब इल्म, तालिब इल्म की तरह बैठो क्लास में, तालिब इल्म की तरह क्लास में
ये शायद अगर वसीम को याद होगा तो ये सेंटेंस मैं कश्मीरी में या उर्दू में तकरीबन तकरीबन हर क्लास में बोलता हूँ। जी सर। यानी कहा तालिबे इल्म को तालिबे इल्म की तरह बैठना चाहिए क्लासरूम में, ठीक है ना। हाँ, तो आज के जमाने में जो सिखाया जाता है कि भाई अगर वो तालिबे इल्म अगर उस्ताद डाकस्त पे जंग था यो पढ़ते नर था ये पढ़ते, तो मुझे इससे जो है बड़ी चिड़ है, मुझे इससे बड़ी चिड़ है, इससे जो है इंसान सीखता नहीं है। हजरती अबू हनीफा अलैहिर्रहमा के बारे में आता है कि वो अपने उस्ताद की घर की तरफ कभी पैर नहीं फैलाते थे, कभी नहीं फैलाते थे अपनी पैर, इतनी इतनी ये करते थे, क्या नाम है, एहतराम और इतनी इज्जत करते थे। बहरहाल हम थोड़ा इससे हट जाएंगे टॉपिक से, तो वरना मैं इसके बारे में कई चीजें अपने असलाफ से आपको मैं बता देता। अहमद समअन व ताअतन। सर ठीक है, सर बहुत अच्छा, सर ठीक है, मैं क्या नाम है, मैंने सुना और मैंने इताअत की, मतलब ये कि मैंने सुना सर, अब मैं इसकी इताअत करूंगा, आज के बाद मैं इस तरह बैठने नहीं बैठूंगा। अल मुदरिस अल आना, अब उमली अलैकुम अमला युमली इमलाअन, उमली अलैकुम कलिमात मिन अद्दर्स इमलाअन, मैं कुछ कलमे इस लेसन से आपको इमला करता हूँ। फक्तुबू, तो लिखो उनको, तो लिखो उन कलिमात को। उसामा महलन या उस्ताद, सर रुके, सर रुके, सर एक मिनट। लम्मा नस्तईद, अभी हम मुस्तईद नहीं हुए, अभी हम मुस्तईद नहीं हुए, यानी अभी हम तैयार नहीं हुए। सर अभी एक मिनट, जैसे आप कहते हैं सर एक मिनट, सर एक मिनट, आप मतलब अपना बैग खोलते हैं, अपना कॉपी निकालते, पेन निकालते, तो इस तरह आप कहते हैं महलन महलन है, महलन मीनस जरा रुकिए, जरा मोहलत दीजिए। कुरान में आया है वह अम हिल हम रुवाई दो, आप उनको जरा मोहलत दीजिए, थोड़ी मोहलत दीजिए इनको। तो इसने सिर्फ महलम कह दिया, ये भी मफूल मुतलक है, तो मफूल मुतलक के बारे में अब हम इंशाल्लाह ताला थोड़ा सा तफसील से पढ़ेंगे। यहाँ हमने हिवार का पोर्शन खत्म कर दिया, अब हम आगे बढ़ते हैं। तो अब देखिए अब क्या नाम है, इस मफूल मुतलक के बारे में हमें क्या चीज सीखने को मिलती है। क्वेश्चन नंबर टू, वरद फीहा ज़दर्स अमसिलतुन लिल मफूल मुतलक, मफूल मुतलक की मिसालें इस लेसन में वारिद हो गई। तो पहला सवाल होगा आपका कि मफूल मुतलक किसको कहते हैं, मफूल मुतलक किसको कहते हैं। अगर आपके पास कलम है कापी है, जरा आप इस मिसाल को लिख भी सकते हैं, या आपको मैं उस तरह भी, मैं अभी आपको इंशाल्लाह ताला वो भेज दूंगा थोड़ा इसके बारे में, जो इसका ट्रांसलेशन होगा जो हम पढ़ेंगे उर्दू में। अल मफूल मुतलक मजदरुन, ये एक मजदर है, आप समझ लीजिए पूछिए, ये एक मजदर है, यूज करो, उसको बयान किया जाता है, बाद फ़ैलिन फ़ैल के बाद, मिन लफ्ज़ी ही उसी के लफ्ज़ में से, यानी फ़ैल के लफ्ज़ में से, जैसे आपने पढ़ा वह कल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, कल्लमा भी वही है तकलीमा, इसी तकलीमा उसी का मजदर है, ये उसी लफ्ज़ में से, यानी फ़ैल के लफ्ज़ में से हिलाया जाता है। ताकीदन लिमा ना हो, एक पॉइंट, एक पॉइंट क्या, ताकीदन लिमा ना हो, इसके माना की ताकीद के लिए आता है, इसकी माना की ताकीद के लिए आता, इसकी माना की ताकीद के लिए आता है, शाबाश, इसकी माना की ताकीद के लिए आता है। और वह आओ बयानन लिअददी ही, या उसके अदद को बयान करने के लिए, ये बताने के लिए कि यह काम मैंने कितनी बार किया है, जैसे इसने उस्ताद ने कहा शरहतु लकुम हाजा दरसा, ये सॉरी करातु लक करातु हाजा दरसा किराअतैन, दो बार मैंने इसको, या हम कहेंगे जराबा नी हाजल वलदो जराबातिन, इस लड़के ने मुझे कई बार मारा, जराबातिन जमा में कई बार, या जरबता ही नहीं दो बार मारा इसने मुझे, दो बार दो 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 मुख्य मारे इसने मुझे, तो अदब के बारे में। नंबर तीन औ बयान लिनौइ, या इसकी नौइयत के बारे में, इसकी नौइयत को बयान, नौइयत को बयान करने में, यानी किस तरह से,
जैसे मैं कहता हूँ इस बकरी ने सॉरी इस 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 घोड़े ने छलांग मारी शेर की तरह, यानी शेर की छलांग मारने की तरह इसने छलांग मारी, ठीक है ना जी सर। इस तरह हम बाकी लोग इसके बारे में मिसालें देते हैं। वक़द यकून, और कभी कभी क्या होता है, नाइबन अनफेली, अपने फेल फेल का डिप्टी, अपने फेल के बदले नायब, अपने फेल का नायब होकर इस्तेमाल होगा। तो उस कभी कभी उसमें भी कई कई सूरतें होती हैं, तो कभी तो फेल इस्तेमाल ही नहीं होता है, बस सिर्फ मफूल मुतलक इस्तेमाल होता है। जैसे मैं आपको कहता हूं शुक्रन, यानी असल में सेंटेंस है अशकुरुका शुक्रन, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं शुक्रन, शुक्रिया। लेकिन हम अशकुरुका फेल और फाइल दोनों गायब कर देते हैं, सिर्फ मफूल कहते हैं शुक्रन। या अभी आपने वर्ड पढ़ा महलन, जरा रुकिए सर, हमें हमें मोहलत दीजिए। या आपने पहला वर्ड पढ़ा इस सेंटेंस में कुदूमन, आपका आना, यानी कदीम था कुदूमन मुबारकन। चलिए, तो ये चार चीजें हैं, एक तो ताकी इस फेल के माना को ताकीद के लिए, उस ताकीद उसमें ताकीद पैदा करने के लिए, दूसरा उस फेल के माना को की अदद को बयान करने के लिए कि कितनी बार ऐसा हो गया, या उसकी नौइयत बयान करने के लिए, हो गई तीन चीजें। और कभी कभी ये इस्तेमाल होता है सिर्फ क्या, उस फेल को फेल के बदले इस्तेमाल होता है, सिर्फ हम यही मफूल मुतलक ही इस्तेमाल करते हैं। तो असल में इसकी आने की यही तीन गर्ज होते हैं, क्या क्या, ताकीद अदद बयान करने के लिए, नौइयत बयान करने के लिए। फल मिसाल फल अव्वलो, यानी माना में ताकीद पैदा करने के लिए, जैसे वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, तो मूसा के साथ अल्लाह ने कलाम किया, जैसे कलाम करना किया जाता है, यानी डायरेक्टली कलाम किया, डायरेक्टली कलाम, अल्लाह स्पोक टू मूसा, या अल्लाह स्पोक टू मोसेस डायरेक्टली। तो ये ताकीद पैदा करने के लिए। अब अदद, दूसरा वसानी, नाउ ज़रबनी अलवलदु ज़रबातिन, कई बार इस लड़के ने मुझे मारा, कई बार, तो अदद बयान करने के लिए। या हम ये कहते हैं तू भी हाज़ल किताब तब अतैन, इस किताब को दो बार पब्लिश किया गया है, तब अतैन, तो अदद बयान करने के लिए। तीसरा सालिस हफिज़तुल कुरान हिफ्ज़न जय्यिदन, मैंने कुरान को बहुत अच्छे तरीके से हिफ्ज किया, हिफ्ज़न जय्यिदन, तो नवियत बयान करने के लिए। या करा अहमद, अहमद ने पढ़ा अदरसा लेसन को किराअत फाहिमिन, किस तरह, समझने वाले की तरह पढ़ा इसको, फाहिम जिसने समझा इसको उसकी तरह पढ़ा। और चौथी चौथी चौथे इसकी मिसाल है, जैसे अभी आपने पढ़ा महलन, युकालु लहू, उसको बोला जाता है कब, अल मजदरु अन्नाइबु अन फैली, इसको बोलते हैं ये मजदर है अन्नाइब अन फैली, अपने फैल से क्या, फैल का नाइब इस्तेमाल हो गया। जैसे मैंने किसी जगह वसीम को भेजा कि आप मेरे बदले वहां जाओ और वहां उनको उस क्लास को पढ़ाओ, ठीक है, तो इसको नाइब बोलते हैं। महलन, महलन जो है नाब अन फैली है, इसने अपने फैल की नियाबत की, असल फैल है इमहल, रुको, इमहल रुको। कद यनूबु अनिल मस्दरी, अब ये मामला आता है कभी कभी कि ये तो एक तो डायरेक्ट आप मस्दर इस्तेमाल करेंगे, तकलीमा आपने इस्तेमाल किया, जराबा से जराबात इस्तेमाल किया, तबिया से तबातुन इस्तेमाल कर दिया, हफिजा से हिफ्जन इस्तेमाल किया, करा से किरातन इस्तेमाल किया वगैरह, ठीक है, या इस तरह आपने फेल के बदले इमहल, लेकिन इसी का मस्दर महलन इस्तेमाल किया, चलो ये तो ठीक है भाई। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कादियानूब अनिल मजदर, मजदर की नियाबत कभी करता है, यानी इस मजदर की, मा यदुल अलै, वो चीज जो उस पर दलालत करे इस मजदर पर, फयूता हुक्महु फी कौनी मंसूबन अला अन्नहु मफूल मुतलक, तो उसको हुक्म यही दिया जाता है कि भाई ये मफूल मुतलक है, ये वर्ड मफूल मुतलक है जिसने मजदर की जगह ले ली, जिसने मजदर की जगह ले ली, आप समझ रहे हैं ना, आप समझ रहे हैं ना जी सर, शाबाश। मफूल मुतलक मिन्हा, उनमें से इन कलिमात में से कौन कौन सी चीजें हैं जो मजदर की जगह लेती हैं,
उसमें से हम पढ़ेंगे तकरीबन ये 5-7 चीजें हैं, लेकिन हमारे पास चूंकि टाइम की किल्लत है, सिर्फ अब 30 या 40 सेकंड रह गए, तो हम इसको कल इंशाल्लाह ताला यहाँ से हम इसको कल पूरी तरह ये करेंगे। लेकिन मैं आज आपको इंशाल्लाह ताला 2-3 स्क्रीनशॉट भेज दूंगा, तो आप उस उर्दू को अच्छी तरह से 2-3 बार पढ़िए ताकि आपको ये कल समझने में बहुत आसानी हो जाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुदा हाफिज़।